देखो आप कुंभकर्ण सोराव अच्छो घर राखे बोले यार इको जगह उन्हें है जो जगह कैसे बोले कलाकार बोलो कलाकार गा गा के जगह बोले क्या बोला बोले एक काम करो अनूप जलूटा जी को बोलो सबसे पहले अनूप जलूटा जी आए कुंभकर्ण के कानन में बैठा था कान पे बैठा था सूझे धापरा पैसी बाकी हाँ अपन यार बनिया धार के जलूटा जी बैठ गए और जो कान के लेकर जा रहे खा लो तो तबला वबला बैठ गए बस सुनने गावा चालू करे अब जगह है जागो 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 भोर भई अब जागो प्यारे जागो प्यारे भोर भई अब जागो प्यारे जागो प्यारे। अनूप जलूटा जी अपनी अदा में आपने भी सुने होंगे भजन सम्राट बिना जगाए मैं तो घर नहीं जाऊं बिना जगाए मैं तो घर नहीं जाऊं बिना जगाए मैं तो जाओ जाओ घर नहीं जाऊं घर नहीं जाऊं बिना जगाए मैं तो घर नहीं जाऊं बीती गए थे बेहोश हो गए ये सो गाना सुन के तो सो ये जाता आदमी क्लासिकल को सुनना पेशाब रहे होंगे हम लोग जो संग आए थे अरे बोले बुंदेलखंड से बुलाओ कलाकार आप बुला गए अपने बुंदेलखंड के कलाकार हाँ अब आए अपने परम पूजनीय पटेरे आज अब वे आए अब उन्हें अपनी स्टाइल में जगह देखो बोले उठो भैया उठ जा बोले उठो भैया बोल गए मगरे पे गौगा आ गए हैं कुंभकर्ण तो जगऊगा उठो भैया मगरे पे बोल गए गौगा आ गए हैं कुंभकर्ण तोरे जगैया उठो भैया उठो भैया बोल गए मंगरे पे आ गए हैं ये उठ जा भज्जा ये उठ जा दादा नहीं उठे अरे बोले यार इन्हें नहीं जगा पाओ का है तेज आवाज बाय बुलाओ जो खूब खींच के गावे अच्छे अरे बोले अपने एक बिरदा की महाराज जी है उनकी जय हो हैं चित्रकूट महिमा गाई उन्हें बुलाओ अब आए अपने महाराज धर्म प्रेमी बंधु आज कुंभकर्ण को जगना होगा यदि आज कुंभकर्ण नहीं जगता है तो अनर्थ हो सकता है बंधु हाँ इसलिए कह रहा हूं कि जग जाओ भले जग जाओ भले ये मंगरे पे कऊगा बोल चले जग जाओ भले जग जाओ भले मंगरे पे कऊगा बोल चले
नहीं जगता है तो रावण मुझे दंड भी दे सकता है बंधु। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये कई राक्षसों ने कहा है कि आज कुंभकर्ण को जगना होगा। हाँ, इसलिए कह रहा हूँ कि जग जाओ भले, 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 मंगने पे कौआ बोल चले, ओ मंगने पे कौआ बोल चले। अब तो तुम्हें जगना ही होगा। हाँ, आज यदि नहीं जगता है तो अनर्थ ही हो जाएगा बंधुओं, इसीलिए कह रहा हूँ। और आप सभी कहिए, हाँ कहिए ना कि जग जाओ भले, जग जाओ भले, जग जाओ भले, जग जाओ भले, मंगने पे कौआ बोल चले, ये मंगने पे कौआ बोल चले। मंगने पे कौआ बोल चले, इसलिए कह रहा हूँ। अरे जग जाओ पल में स्वर मोरे, जग जाओ पल में स्वर मोरे, अब से जगावे हारे धर्म प्रेमी बंधुओं, यदि इस धुन में भी कुंभकर्ण नहीं जगता है तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा। हाँ, मैं यहाँ एक पल भी नहीं ठहरूंगा, इसीलिए कह रहा हूँ। साधना जी गौर से सुनिएगा। यदि खाली हाथ लौटता हूँ, यदि खाली हाथ लौटता हूँ तो प्राण हमारा जाता है, यदि खाली हाथ लौटता हूँ तो प्राण हमारा जाता है, तो दुनिया में अपयश पाऊंगा। भाई साहब, दुनिया में अपयश पाऊंगा और नाम काम से जाता है। रामचंद्र की जय, राम की जय, नाथ की जय हो, समझ सीता जी महाराज की जय।